हेलो गाइस, फिर से आ चुके हैं एक नया अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर। तो आज हमारे पास है एक नाइट बल्ब जो कि यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी है। वो एक एडेप्टर का भी काम करता है दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका फीचर्स दिया हुआ है। यहाँ पे इसका प्राइस भी देख सकते हो आप लोग। वीडियो में ज़रा भी देरी ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ और प्रोडक्ट को अनबॉक्स करता हूँ दोस्तों।